दोस्तों इस लड़के का दोस्त इस लड़के से बोलता है कि सुना है कि तुम बहुत ही कमाल कमाल का 3D पेंटिंग बनाते हो। अगर ये बात सच है तो इस बड़े से पाइपलाइन में जलपरी का 3D पेंटिंग बना के दिखाओ तो मैं जानूं। तो फिर क्या लग गया ये लड़का दोस्त के कहने पर जलपरी का 3D पेंटिंग बनाने में। दोस्तों ये लड़का जलपरी का कैसा पेंटिंग बनाता है उसे देखने से पहले जो अपनी माँ से सच्चा प्यार करता है वो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और आई लव मॉम कमेंट जरूर करेंगे। दोस्तों ये लड़का 2-3 घंटे की कड़ी मेहनत के बाद आप देख सकते हैं अंत में बहुत ही कमाल का जलपरी का 3D पेंटिंग बना के तैयार कर देता है।